प्रिय मित्रों, इंडियन फाउंडेशन फॉर वैदिक साइंस की जो ऑनलाइन सेमिनार वैदिक सीरीज का स्टार्ट किया है, उसमें आज का जो वक्तव्य है वह प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री और वैज्ञानिक तथा वेद विज्ञान के मर्मज्ञ विद्वान प्रोफेसर सीपी त्रिवेदी, उसमें आज अपना भाषण करेंगे। उनके भाषण का विषय होगा हिस्टोरिक ग्लोरी ऑफ इंडिया, हेलियोडोरस कॉलम। जो विदिशा के अंदर हेलियोडोरस कॉलम है, वो उसके बारे में आज हमें उसकी हिस्टोरिसिटी और किस प्रकार से वैदिक बोरोइंग्स वैदिक सिद्धांत पर उसको बनाया गया है, इसके बारे में बातचीत करेंगे। अब मैं आमंत्रित करता हूँ प्रोफेसर त्रिपाठी जी को, वो अपना वक्तव्य प्रारंभ करें। त्रिवेदी, सॉरी, प्रोफेसर त्रिवेदी जी अपना वक्तव्य प्रारंभ करें। धन्यवाद। माता भूमि पुत्रो अहम पृथिव्याम। मैं भूमि का पुत्र हूँ और पृथ्वी मेरी माता है। यहाँ से मैं शुरू करता हूँ और आप सबको, आप वैदिक संस्कृति के वाहक होकर यहाँ सुन रहे हैं, इसलिए आपको सबको मैं प्रणाम करता हूँ। मेरा प्रणाम स्वीकार कीजिए। और मेरा जो टॉपिक है, हेलियोडोरस कॉलम, हिस्टोरिक ग्लोरी ऑफ इंडिया, हेलियोडोरस कॉलम एट बेस नगर विदिशा। ये कॉलम जो है हिलियोडोरस ने स्थापित किया था। और इसके पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि इंडिया वाज क्रेडल ऑफ सिविलाइजेशन। देयर वाज नो थेफ्ट, रोबरी, शॉप्स एंड हाउसेस वेर ओपन फॉर ऑल विदाउट लॉक एंड की। ऑल वेर डूइंग देयर ड्यूटीज एट देयर होम। इट वाज ड्यू टू द डीप rooted Vedic cosmology with the theory of reincarnation that everyone has to face the consequences of his deeds in life with new birth. It was having the background of Vedic science only. With time, the Vedas were beyond interpretation and turned towards sacrificial rituals to satisfy God and soul. The concept of a God and soul came afterwards. मैं आपको ये बता देता हूँ, मेरा अगर ये दिखाई दे रहा है आपको, तो हीलियोडोरस कॉलम जो है, ये हीलियोडोरस कॉलम है जिसकी स्थापना हीलियोडोरस ने जो है 2000 उसमें की थी। हीलियोडोरस Inscription pillar was made by Heliodorus 113 BCE was erected here by devotee Heliodorus, the son of Dion, a man of Takshila, sent by the great king Iona, king Antalkidas as ambassador to king Kashipu Bhangadra, the severed son of princess from Banaras in the 14th year of his reign. Archaeological survey of India 1908 and 1909. The column had been erected by BC 113 by Heliodorus with the name Garudodhvajam. It is symbol of glory of India. Today it may look like a myth of India's glorious past as we have forgotten our past in the wave of long slavery. Whosoever has come here to India as traveler or ambassador, they were enlightened their country. Heliodorus, one who has acknowledged the knowledge which he has got from India and engraved on the column as his testimony. The human body is microcosm inside a macrocosm. The human stage is highly evolved, which is under the process of mental evolution. To evolve one's own self from animal instinct to human instincts and godlike nature with sacrifice of desire is the aim of life. Knowledge of the creation and life was not locked up in the libraries or intellectual copyright. It was for mankind as a whole. Hence, there was no robbery, theft, scams, and fraud. All were doing their duties and with self-discipline and peace and prosperity for all in all fields during Gupta reign of 113 BCE, acknowledged by the Heliodorus, ambassador of Greece in the court of King Kashyapu Bhangadra.
the severe son of princess from Banaras in the 14th year of his reign. It is the report of Archaeological Survey of India. It was the golden period of India, and Heliodorus acknowledged the same on this era, is this pillar. On this pillar, he has engraved the God particle. We know that discovery of God particle was there, and this discovery of God particle mentioned that underlying space has imparted mass to elementary particles. The same thing they have discovered, and it is erected, engraved on the pillar in the Brahmi Lipi. And in the beginning rose Hiranyagarbha, born only Lord of all created beings. He fixed and holdeth on the earth and heaven. What God shall we share with our oblation? Rigveda 10:121. He only is the sea holder of treasure, born many a time. He views the hearts within us. He holds him in the secret bosom, the bird dwelling in the middle of the formation. It has been engraved on the seal. Here it is a picture that underlying space has imparted mass to elementary particles. And in the lower side, in the Brahmi Lipi, it has been interesting. It has been mentioned that three Amrit Padani, Louis Anuthani, Ayamatu Uswag, Demos, Chego Opemedo, three important percepts, two full steps, when prescribed, lead to heaven, self restraint, charity, and consciousness. These three important, it means the body is the combination of three important. Higgs field, underlying space, has imparted mass to elementary particles. Second, DNA with resonant vibration is the immortal instrument of life. Third, chemical energy of photosynthesis, which feeds the living beings and activate the DNA in the womb with food metabolism. ये तीन immortal जो हमारा शरीर है, जो जीव है, वो तीन immortal का combination है, और three immortal में underlying space imparted mass to elementary particles. Then this space is immortal. Chemical energy of photosynthesis, which provide metabolic energy and capacity to do work. This chemical energy is important, which is flowing in the thousands of channels as food webs and food chains. Ye chemical energy immortal hai, jiske karan se prithvi ke upar jeevan hai. Teesra, DNA instrument of life with resonant vibration. DNA जो है वो लाइफ का इंस्ट्रूमेंट है, और इसको जो वाइब्रेशन से जो थॉट एनर्जी है वो एक्टिवेट करती है. तो DNA एक ही DNA सब तो जो है फैल रहा है. आज ये स्थापित तथ्य है कि एक DNA और सेल से जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन के द्वारा विकास हुआ है, और ये सारी सृष्टि जीवन जो है इसके ऊपर फैला है. तो ये चीज जो है वो इस डिस्क्रिप्शन के ऊपर ब्राह्मी लिपि में मेंशन किया गया थ्री इमॉर्टल के बारे में. और जो पिलर है, ये पिलर ये शो करता है, ये आपको दिखाई दे रहा है इसके डिस्कवरी वो नहीं दिखाई नहीं दे रहा है. अच्छा, मेरे उसमें तो दिखाई दे रहा है. हाँ नहीं, आप पे दिखाई दे रहा, पर ये शेयर नहीं हो पा रहा, इसलिए हमारे को दिखाई नहीं दे रहा. चलो, तो पिलर हेलियोडोरस वाज इन्फ्लुएंस्ड बाय द वैदिक प्रिंसिपल्स एंड दैट ही कुड बी कंसीडर्ड टू बी वैष्णव.
all over our worshiper of Vishnu. Therefore, make Heliodora the earliest Westerner on record to adopt Vedic principles. He has taken these principles from India to Greek, and he has established the structure of DNA at Jerusalem. So pillar jo hai ye batata hai, fundamental energy is working with its dualistic force, photon and phonon. The phonon stability event to happen, and photon undergoes synthesis and disintegration. DNA is an instrument of life, and phonon beholds life consciousness. The fundamental energy is working with its dualistic force, photon and phonon. It has been termed both the father and their son metaphorically. The phonon is earliest. It has activated the dark matter. It has activated the dark matter in the pre-cosmic condition and activated the dark matter into the fundamental energy. This fundamental energy with its dualistic force, photon and phonon, are working everywhere. It stimulates the event to happen on the DNA in the womb, and the child, infant, take birth. Yeah, iska birth bata deta hu aapko. But their father is also their son. But the chief is also the Kanishth, head of the man, one god who has entered into the mind, both the first and within the womb. It means दो रॉयलिस्टिक फोर्स है फंडामेंटल एनर्जी का फोटोन एंड फोनॉन फोनॉन इज अर्लीएस्ट इट इज एंटर इनटू द माइंड ड्यूरिंग द फर्टिलाइजेशन ऑफ द डीएनए जब फर्टिलाइजेशन होता है तो डीएनए पे एक मेंटल कोड ओपन होता है जो कि माइंड में यहाँ अटैच हो जाती है फोनॉन वेव उसकी पिछले बर्थ की जो वेवलेंथ है वो यहाँ पर अटैच हो जाती है और डीएनए एक्टिवेट हो जाता है और उसका जन्म होता है तो गुंब के अंदर ये एक्टिवेशन होता है डीएनए का फॉरवर्ड वेव के द्वारा द क्रिएशन हैज इवॉल्व फ्रॉम इन्फिनिट स्काई विद द क्रिएटिव फोर्स ऑफ वाइटल फंडामेंटल एनर्जी द सेम हैज बीन इमेजिन इन द फॉर्म ऑफ फाइव एलिमेंट As creator, he is the ruler, painter, and architect of the creation. With this vital energy of life and creation, the pillar is the symbol of the fundamental energy as a support to the creation, as described in Skamba Sukta, Atharvaveda 10.7.35. The radiating petals of the lotus signify that the fundamental energy blown up into existence, just like a lotus flower. All are linked him with. Just like the branches of a tree around about the trunk of the tree. Atharvaveda 10.7.38. He is in the middle of the creation, just like Yaksh. ये जो radiating petals बताए गए हैं वो इसका मतलब है कि fundamental energy जो है crowned like a lotus flower in this creation and he support the creation and he hold up the creation wo support hai aur srishti ko thame hue hai radiating lotus petals ye bhi show karte hain ki ashwin nucleotide pair ashwin jo hai wo nucleotide pair ko kaha gaya dna ke aur ye dna jo hai blown up like a lotus flower radiating petals of the lotus flower The radiating petals express that the biological world has crowned with the nucleotide pairs of the DNA. O Sinivali said the germ, said thou with the germ Saraswati, may the twin god believe the germ and has been crowned with lotus heads. Iska reference ye hai, ki Ashwin jo hai wo jis prakar se lotus flower khilta hai, aisa jo hai crowned Okay, ये जो जीव जगत है वो फैला है और सिनी वाली डुप्लीकेटिंग डीएनए को कहा गया है और सरस्वती जो है कोड को एक्टिवेट करती है और ये डीएनए जो है वो सब दूर फेंकता है द इमॉर्टल वर्ड सेड जर्म इन द वूम एंड एंड न्यूट्रल पे आप डीएनए काउंट लाइक द लोटस फ्लावर
He who hath eyes on all sides, around about him, a mouth on all sides, and feet on all sides, he, the sole God, producing earth and heaven, welded them with his arms and wings to weather. ये जो fundamental energy है, जैसे Almighty fundamental energy, उसके अपने बाहों उसकी जैसे फैलती है, ऐसा सब पूरी सृष्टि जो है वो फैली हुई है. Inspiring waves across the space, imparted mass to element particles series. He is the sole God producing earth and heaven, welded them with his arms as wings together. Rigveda 10:81-13. The creation came into existence from the fundamental energy with energy transformation under the laws of thermodynamics. All the components of the creation are linked him with him, just like branches of a tree. Tell me about this trunk. He is in the middle of the creation, just like a great monster yaksh. Iska reference Atharvaved mein hai. A great monster yaksh is in the middle of the creation, who was trout trunk in pinnants on the back of the sea. Is it here? Setter, whatever God, there are like the branches of a tree around about the trunk. Atharvaved 10:7-38. ये पिलर का नीचे वाला हिस्सा है. इसके ऊपर जो है डीएनए इनग्रेव किया गया है. डीएनए को जो है वो खोद दिया गया है. इसके ऊपर एक तो गॉड पार्टिकल कैसे बनता है वो स्पेस बता रखी है पिलर के ऊपर, और दूसरी ऊपर जो है एपेक्स के ऊपर है वो बता रखा है कि फंडामेंटल एनर्जी डुअलिस्टिक फोर्स के द्वारा जो है वो काम कर रही है. और जीव जगत जो स्प्रेड हुआ है पृथ्वी के ऊपर वो एक डीएनए से स्प्रेड हुआ है, और वो डीएनए का जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर है वो इसके ऊपर इनग्रेव किया गया है. ए बॉडी फॉर्म्ड फॉर फ्लाइट ऑफ द चार्जर स्विफ्ट एज द माइंड इन मोशन इज दाय स्पिरिट द हॉर्न देयर दाय हॉर्न्स आर स्प्रेड अब्रॉड इन ऑल डायरेक्शन दे मूव विद रेस्टलेस बीट. In the wider sense, the DNA has a charger, and this DNA has a spread in all direction with restless beat in the wider sense. The DNA has a body for flight in nature. The immortal thought was charged the DNA with the language code of past birth with hereditary characters. Its speed is swift as wind. The bull, the youngling with the hump, had followed the strong waves, seizing craft with bellowed, bringing out to praying to the God the assembly. He moves the sheep in his dwelling places. DNA, के साथ एक charger stimulate जो सरस्वती wave जो है वो stimulate करती है DNA को, वो उसका charger है. और उस charger से DNA जो है वो डिवाइड होता चला जाता है, और केमिकल एनर्जी जो फूड मेटाबॉलिज्म की एनर्जी है वो इसको गति प्रदान करती है. और एज ए चीफ इम्पोर्टेंट कंपोनेंट ऑफ द लिविंग बींग्स डीएनए सारी चारों ओर फैल रहा है जीव जगत के रूप में. हाँ, जो इंडस वैली में हम बुल दिखाया गया है वो इसको डिनोट करता है. अब मैं आपको दूसरी चीज बता देता हूं. लेट अस डिक्लेयर अबाउट द नेम ऑफ फिथ एंड हिज दिस सैक्रिफाइस हेल्ड अप विद होमेज. सो लेट द ब्राह्मण हियर द फेस वी अटर देयर हेड हैज द फोर हॉर्न बफेलो इमिटेड. यहां सियर बोलते हैं कि अब मैं आपको एक सीक्रेट बताऊंगा, उसको डिक्लेयर करता हूं. नेम ऑफ घी, क्या घी का नाम क्या है, जिस घी से जो है ये सैक्रिफाइस ये क्रिएशन सैक्रिफाइस जो है एंड अप विथ डेफिनेट स्ट्रक्चर्स. ब्राह्मण हियर द प्रेस वी अटर हियर हैज द फोर हॉर्न बफेलो इमिटेड. अर्थात सूर्य से जो रश्मियां निकल रही है उनमें इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन और
एनर्जी और सब एटॉमिक पार्टिकल जो है वो रिलीज हो रहे हैं, और ये फोर हॉर्न बफेलो इमिटेड मतलब फोर कंपोनेंट्स ऑफ द एटम एडेनिन, दी फोर कंपोनेंट्स ऑफ एटम इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन और एनर्जी, ये फोर हॉर्न बफेलो का मतलब है। और ये सृष्टि का जो आधार है वो एटम है, फोर कंपोनेंट्स ऑफ द एटम ये सृष्टि का आधार है, ये आज भी सिद्ध हो चुका है आज। और स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए कैसे डिक्लेयर कर रखा है, चतुरी संज्ञा त्रयोस्य पादा द्विशीर्षे सप्तहस्ता स्वहस्त त्रिधा बद्धो वृषभो दुर्वृत्ति बहुदेव आविवेश, फोर हॉर्न उसके चार सींग है, तीन पांव है, दो हेड है, दो सर है और सेवन हैंड्स, अर्थात फोर हॉर्न्स मतलब एडेनिन गुआनिन थायमिन और साइटोसिन, ये जो डीएनए के चार क्षार है यही सब दूर फैल रहे हैं, तो वो उसके चार सींग हुए। थ्री लेग्स डीएनए जो है ट्रिपलेट कोट के ऊपर आधार से काम करता है, तो थ्री लेग्स जो है वो ट्रिपलेट कोट को कहा गया है। टू हेड्स डीएनए में दो हेलिक्स होते हैं, दो हेलिक्स को जो है टू हेड कहा गया है, और सेवन हैंड दो न्यूक्लियोटाइड पेयर के बीच में दो डबल बॉन्ड और एक ट्रिपल बॉन्ड होता है, तो सेवन बॉन्ड्स पे जो प्रेजेंट होते हैं सेवन हैंड्स कहा गया है। और त्रिधा बंधो तीन बंधों से बना हुआ वह मरण धर्माओं में कुलाचे बन रहा है, अर्थात डीएनए जो है वो जीव जगत में फैल रहा है अपनी नई नई प्रजातियों के साथ में। The life has evolved from resonant vibration, DNA in space with photosynthesis in the nature. ये जो है सिद्ध किया गया था। इसी चीज को जो है हिस्ट्री ऑफ द पिलर में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने बता रखा है, और वहां पर ब्राह्मी स्क्रिप्ट भी दे रखी है कि हिलियोडोरस जो है वो तीन इमोर्टल प्रिंसिपल्स की बात कर रहा है, और वो तीन इमोर्टल जो स्टेप्स है अंडरलाइंग स्पेस इम्पॉर्टेंट मास टू एलिमेंट्री पार्टिकल्स डीएनए विथ रेजोनेंट वाइब्रेशंस इज द लाइट ऑफ लाइफ, केमिकल एनर्जी ऑफ फोटोसिंथेसिस विच इज स्प्रेडिंग इन द फॉर्म ऑफ फूड वेव्स एंड फूड चेन्स, दीज आर द थ्री immortal principle and they were known to all and they were doing their duties with self discipline. Aaj itni sari cheeze ho chuki hai, sab dur tv lage hue hain, sab dur camera lage hue hain, aur phir bhi itne sare chori chakari ho rahi hai, bhrashtachar ho raha hai, kyon ho raha hai ki ye aim of life पता नहीं है। People are dwelling between the religion and science. Science और religion में और God के concept में कोई combination नहीं है, इसलिए people जो है वो भ्रमित है कि वो जीवन का उद्देश्य क्या है। तो एक DNA से विकास होने के बाद ये DNA तो immortal instrument है, और सरस्वती वाक जो है इसे स्टिमुलेट करती है, और अंडर द साइकिल ऑफ रीबर्थ एंड डेथ अपने आप को इवॉल्व करना, एनिमल इंस्टिंक्ट सतरज और तम तीन गुण जो है जन्म के साथ आते हैं, तो जो पार्श्विक वृत्तियां हैं उससे ऊपर उठना, मानवीय वृत्तियों की तरफ विकास करना और मानवीय वृत्तियों से डिवाइन इंस्टिंक्ट की तरफ विकास करना, ये जीवन का उद्देश्य है। ये जीवन का उद्देश्य जो है सबको उस समय बताया गया, साधारण आदमी तक फैला हुआ था ये ज्ञान, इसलिए जो है साधारण आदमी भी ये जानता है कि सृष्टि कैसे कार्य कर रही है। और इस संदर्भ में आपको एक सबसे बड़ा एक और वो दे देता हूँ कि पर्यावरण का, मैं पर्यावरण शास्त्री हूँ, पर्यावरण का पहला जो लेसन मेरे को पढ़ाया था वो एक अनपढ़ किसान ने पढ़ाया था कि पौधों में जान होती है, जो ये बात है 1952-53 की, जब मैं
बच्चा था तब उसने बताया था कि इन पेड़ पौधों में भी जान होती है और इनको भी ऐसा ही तकलीफ, अगर काटते हैं तो ऐसे ही तकलीफ होती है जैसा हमको तकलीफ होती है कोई मारे तो, या कोई काटे तो खून निकलता है, ऐसा इनको सेप निकलता है। ये चीज उसने सबसे पहले मुझे पढ़ाई थी। और क्योंकि मैं अनावश्यक रूप से पेड़ों को काट रहा था तो इसलिए उसने मुझे ये ज्ञान दिया। तो एक अनपढ़ आदमी भी क्या हकीकत है इस सृष्टि के पीछे वो जानता था, और उसको मालूम है कि इस जन्म में बच भी गए तो अगले जन्म में भोगना पड़ेगा कष्टों को, और इस पाप का निराकरण और दंड जो है वो मिलेगा अगले जन्म में, ये हो जाता था। इसलिए सारे लोग डिसिप्लिन होकर अपना अपना काम करते थे। और आज भी ये आवश्यक है कि जितनी मॉडर्न साइंस की जितनी तरक्की हुई है उससे ये स्पष्ट हो गया है कि फंडामेंटल एनर्जी अंदर लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स काम कर रही है, और यही एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन के द्वारा यह पूरी सृष्टि विकसित हुई है। और जीव एटम इज द बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ द क्रिएशन, डीएनए इज द बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ द लिविंग बींग्स, और अभी जो खोज हुई है डॉट पार्टिकल की, अंडरलाइंग स्पेस से जो है एलिमेंट्री पार्टिकल्स को भार प्राप्त हुआ, ये भी ज्ञान उनको था। तो पंच महाभूत में हमारा कंसेप्ट है कि पंच महाभूत से शरीर बना है, तो एयर वाटर स्काई अर्थ एंड एनर्जी, ये जो पांच तत्व है उसमें आकाश समाहित है पंचभूत में। तो अंडरलाइंग स्पेस गॉड पार्टिकल जो है उसके द्वारा भार प्राप्त हुआ है बॉडी को। तो ये हिट फील्ड को जो है उसने उसके ऊपर इंग्रेव किया है, और तीनों चीज बताई। इसके सम्मान में एक कॉइन मिला है वहां पर, ये साइन जो है वो उसके ऊपर हेलियोडोरस का चित्र है, ये ब्रिटिश म्यूजियम में है। ये कॉइन है, एक चंद्रगुप्त का कॉइन है। डेडिकेशन ऑफ द हेलियोडोरस पिलर वाज मेड बाय हेलियोडोरस एम्बेसडर ऑफ द इंडो ग्रीक किंग एंटालियडस, ये डिपिक्टेड ऑन अ सील, उसके ऊपर सील पे लिखा हुआ है। और ये सृष्टि का विकास जो है डीएनए से हुआ है, ये गोल्ड कॉइन के ऊपर चंद्रगुप्त मौर्य द्वितीय का गोल्ड कॉइन है जो ब्रिटिश म्यूजियम में है अभी हाल। इस कॉइन के ऊपर ये दे रखा है कि डीएनए से जो है वो डेवलप हुआ है जीव जगत, मनुष्य का विकास एक डीएनए से हुआ है। और इसमें सबसे पहले तो डुअलिस्टिक फोर्स ऑफ द क्रिएटर बता रखा है बिगनिंग में, और उसके बाद डीएनए बता रखा है कि डीएनए डुप्लीकेशन के द्वारा जो है विकास होता है, और जीनोमिक क्रोमोसोम जो है वो हेरिडिटरी कैरेक्टर्स के साथ में डिवाइड होता है और उसको लीड करता है, डेवलपमेंट इन्फेंट का होता है। और आगे जो बता रखा है डीएनए के बाद में ओवम और स्पर्म बता रखे हैं कि ओवम और स्पर्म के फर्टिलाइजेशन से जीव जीव का विकास होता है, ये इसके ऊपर स्पष्ट बता रखा है कॉइन के ऊपर। ये ब्रिटिश म्यूजियम में है कॉइन। और ओम की आकृति की रचना पहले से बता रखी है, तो ये जो ओम के आकार की रचना है ये मैग्नेटोस्फीयर है, पृथ्वी के आसपास पृथ्वी में मैग्नेट जियोमैग्नेटिज्म है, मैग्नेटिक फील्ड है, और इसके आसपास एक मैग्नेटोस्फीयर बन गया है। इस मैग्नेटोस्फीयर के द्वारा सूर्य से जो सोलर फ्लेयर्स आती है
उनको ये मैग्नेटिक स्फीयर चेक कर देता है और यहाँ पर आयोनाइजेशन होता है। आयोनाइजेशन से जो है वो आयन का विकास होता है और वो ये सृष्टि जो है वो फैली है इसके कारण से। तो मैग्नेटिक स्फीयर इम्पोर्टेंट है ये इस पॉइंट के ऊपर बताया गया साथ में कि मैग्नेटिक स्फीयर है जिसके कारण से आयोनाइजेशन जोन में आयोनाइजेशन होता है और आयन जो है सृष्टि को फीड करते हैं। ये कॉइन के ऊपर था। ये पिलर्स ये दिखाई दे रहे हैं पिलर्स आपको? नहीं, आपके पास का खोल लो ना उसको जो है हैं? ये डायग्राम दिख जाएंगे। ये पिलर्स के ऊपर जो है जी एपेक्स के ऊपर दो भागों में दो तरफ से इसका वो है बाइफर्केशन है तो बताता है गोलेसी फोर्स है जो है फंडामेंटल एनर्जी काम कर रही है और इसके ऊपर जो है एक लीफ का सेक्शन जो है वो इनग्रेव किया गया है जो बताता है कि कैल्शियम कार्बोनेट का डिपोजिशन होता है और अंडरलाइन स्पेस से जो है एलिमेंट्री पार्टिकल्स को भार प्राप्त हुआ है। ये पिलर के ऊपर है। ये इसको ज्यादा प्रोजेक्ट अगर सामने दिखाई दे आपको तो ऊपर जो है गार्ड पार्टिकल अंडरलाइन स्पेस बता रखी है और एक सिस्टोलिक कैल्शियम कार्बोनेट का डिपोजिशन होता है लीफ के अंदर। तो सिंबल के रूप में लीफ का सेक्शन जो है वो इसके ऊपर बना रखा है जो ये बताता है कि पत्तियों के द्वारा जो फोटोसिंथेसिस होता है इस फोटोसिंथेसिस से केमिकल एनर्जी लाइट एनर्जी जो है केमिकल एनर्जी में परिवर्तित हो जाती है और यही इमॉर्टल केमिकल एनर्जी फूड वेव और फूड चेन्स के रूप में जो है वो विस्तारित हो रही है। तो पूरी दुनिया जो है भोजन के ऊपर चल रही है और ये जो जीव जगत फैला है वह केमिकल एनर्जी के द्वारा फैला हुआ है। उसको फूड प्राप्त होता है केमिकल एनर्जी के माध्यम से जो ग्लूकोज बनता है फोटोसिंथेसिस में वो उसका फूड है और उसकी जो एनर्जी है वो एटीपी है एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट वो रिस्पिरेशन के दौरान जो है इलेक्ट्रॉन चेन की फॉर्मेशन होती है उसमें जो एटीपी रिलीज होते हैं जो शरीर को चलाता है वो इसका उदाहरण है। और ये सन ये दिखाई दे रहा है आपको? हाँ मेरे को दिखाई दे रहा है। ये कितने पेज पे है? मैंने खोल दिया अभी। कितने पेज पे है इसको? चला जो मैं अभी देखियो आखिरी में आ गया हूँ मैं लास्ट पर अश्विन न्यूक्लियोटाइड पेयर। ये जो केमिकल एनर्जी है इसे डॉटर ऑफ द सन कहा गया है। ऑल हर ग्लोरी हो ये नसाता चूज योर कार टू बियर हर ये विद द एड ऑफ योर डॉटर पावर्स ओ अश्विन रिस्टोर टू यू एंशिएंट मैनचेवियन। अश्विन जो है न्यूक्लियोटाइड पेयर को कहा गया है और अश्विन जो है वो मोस्ट ग्रेशियस एंड फ्रेंडली हेल्प प्रदान करता है। अगर ये पता हो कि डीएनए कैसे काम कर रहा है न्यूक्लियोटाइड पेयर्स कैसे काम कर रहे हैं तो अच्छी से अच्छी जो बीमारियां हैं उनको जो है वो ठीक किया जा सकता है। चवन ऋषि को जो यूथ फुलनेस प्राप्त हुई थी वो डीएनए के कारण प्राप्त हुई थी कि डीएनए कैसे वर्क करता है उसको कैसे स्टिमुलेट किया जा सकता है और डीएनए जो है डॉटर ऑफ द सन अर्थात लाइट एनर्जी जो केमिकल एनर्जी में परिवर्तित होती है उसके द्वारा जो है वो डीएनए को जो है प्रोलिफरेट करता है। इस ज्ञान को जो है हेलियोडोरस अपने साथ ग्रीक ले गया था और ग्रीक ले जेरूसलम में जो है इसकी स्थापना की थी। तो जो इस पिलर के ऊपर जो सिंबल्स हैं वो
जेरूसलम में मिलते हैं। ये जेरूसलम में एक तो स्टार बना हुआ है फाइव ड्रार के द्वारा, जो बताता है कि पंच महाभूत से जो है शरीर का विकास होता है, और एक डीएनए का डायग्राम बना हुआ है उसके पीछे, जो पुरानी वॉल है जेरूसलम में मॉस के पीछे, उसके ऊपर डीएनए का डायग्राम दे रखा है और माइटोकॉन्ड्रिया का डायग्राम दे रखा है। सर सील का जो लीफ का क्रॉस सेक्शन जो है वो बता रखा है, और जो सिस्टोलिथ का डायग्राम वहां पर बता रखा था हेलियोडोरस कॉलम के ऊपर, वो यहाँ पर दिखाई दे रखा क्रॉस सेक्शन। इससे तात्पर्य है कि जीव जगत का विकास एक डीएनए से हुआ है, और लीफ के द्वारा जो फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया होती है पौधों में, उस फोटोसिंथेसिस की जो केमिकल एनर्जी है उसके कारण जीवन है, इट इज सोर्स ऑफ लाइफ, ये जेरूसलम में बता रखा है पीछे दीवार के ऊपर। और जो दो ट्राइंगल मेगन डेविड के जो ट्राइंगल बता रखे हैं जेरूसलम में, तो एक ट्राइंगल से तो ये है कि गायत्री हेल्प जैसे थ्री बेंड्स और Finding, hence it excels in majority. गायत्री के तीन चरण हैं, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, जो फैल रहे हैं सब दूर इससे सृष्टि में, तो एटम इज द बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ द क्रिएशन। और दूसरा ट्राइंगल है थ्री इमॉर्टल्स, तीन इमॉर्टल प्रिंसिपल का ये शरीर जो है परिणाम है, और तीन में एक तो अंडरलाइंग स्पेस इम्पॉर्टेंट मास टू एलिमेंट्री पार्टिकल्स, दूसरा डीएनए इंस्ट्रूमेंट ऑफ लाइफ विद रेजोनेंट वाइब्रेशंस विद लाइट ऑफ लाइफ, तीसरा केमिकल एनर्जी ऑफ फोटोसिंथेसिस जो जीव जगत को फीड करती है। ये तीन इमॉर्टल प्रिंसिपल का तीन दो ट्राइंगल का ये मतलब है। Flow of life channel. Seven sisters spring from three cold souls, abiding in the three worlds, that is heaven, earth, and air. The five tribes prosper. She must be invoked in every deed of might. The seven sisters represent seven rays of visible light and seven levels of life. They are flowing in three cold manner and nourish five gross elements: air, water, sun, energy, sky, and earth. Matter with life in countless channels. All elementary particles are vibrating with their respective charge. The resonance of the vibration is resonant from lowest musical note to its highest pitch of electromagnetic rays are complementary with each other. They find their resonance with which they are in resonance. So, fundamental energy jo hai wo apne dualistic force ke dwara kaam kar rahi hai. और प्रोटॉन और फोनॉन जो है वो एक दूसरे के कंप्लीमेंट्री फोर्स हैं, और मोनार्क में जो सेवन बत्तियां जलती है, सेवन कैंडल्स जलाए जाते हैं, तो वो बताता है कि ये सेवन सिस्टर्स जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज हैं, सेवन रेज ऑफ विजुअल लाइट एंड सेवन स्लेवर्स ऑफ वाइस, दे आर कंप्लीमेंट्री विद ईच अदर। तो ये ज्ञान जो है वो भारत से गया है जेरूसलम में, और वहां से जो है फिर ये वो आया है। ये इसमें आपको अगर कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। Thank you, Professor Trivedi ji. It was a very enlightening lecture. And in this lecture, Professor Trivedi informed that how the Vedic knowledge, it traveled from India to different parts of the world
even the symbols in Jerusalem and other European parts, which have been highlighted or made, they are borrowing the Vedic philosophy behind them, and Vedic system of knowledge has its impression throughout the world. With these words, I again thank Professor Trivedi and all our viewers who give a patient hearing to this enlightening lecture. And let me inform that Indian Foundation for Vedic Science will keep inviting illuminating scholars to deliver lectures in this ongoing seminar on Vedic sciences. Thanks again to Professor C.P. Trivedi and to other listeners and scholars. Thanks.